पद्मश्री कुमार सानू आइए। घुमाना इसको घुमा। हाय नमस्ते। हाय नमस्ते। नमस्ते कुमार जी। जगदीश कुमार जी, आपको देखकर मुझे वो गाना याद आ रहा है आपका, एक दिन आप यू हमको मिल जाएंगे। मैंने सोचा ना था। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग हियर एंड बीइंग अ पार्ट ऑफ खुशियों के मैराथन ऑन 92.7 मेगा एफएम। बिग बिग राउंड ऑफ अप्लॉज टू कुमार सानू। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। और आप यहाँ पर अकेले नहीं है, आपके साथ आपकी बेटी आई है। यस शैलन। एंड आई वुड लाइक यू टू डू द ऑनर्स टू इंट्रोड्यूस हर। अरे ये पिया बीच में आ जाते हैं। सो शी इज शैलन। Shannon, congratulations. I have heard you've come up with an incredible album called Perpetual in America, right? Yeah. Yeah, which was launched recently? Yeah, it was. Oh, great. And usse pehle aapne kuch singles bhi kiye, you've done some singles. Tell me about, firstly about how your career started and how you decided to follow your father's footsteps as a singer. To be honest, it was never a career, because I always wanted to start off with dancing since that was the first thing that I learned. So yeah. I was into Kappa. Oh really? Yeah. Wow. So that was like something that I was really passionate about, and music was always a hobby. But at the age of 12, I just wrote like a couple of lyrics. Wow. And my sister, she helped me with them as well. And you know, at one point, my dad heard it and he found it really, really good. Yeah. And so he was like, you know what, you know. The voice is amazing, and I think the song should be discovered. Wow. And I guess that's how my career actually started. It was never, you know, pre-planned. It was just like, okay, you know, go with the flow kind of stuff. So you sing in English mostly, right? Yeah, I do. Okay, so any particular song of your dad's? I know you don't sing his songs, but one song of it that you like, firstly, that you really, really love. To be honest, there are like so many songs that I've The most romantic song of his. Most romantic. मैं चाहता हूँ कुमार जी, अगर हो सके आप शुरू कीजिए और ये थोड़ा थोड़ा साथ दे देंगे आपके। I'll just support you as a backing vocal. Yeah, you have to sing it if you know that one or two lines, you know. Yeah. जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हम नवा। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हम नवा। Sing in English also. This song is from English. Yeah, absolutely. You know that? You sing that line, no? Okay. A thousand miles, a thousand miles, a thousand miles, a thousand miles. I will be right here for you, a thousand miles. Wow. Super. आपने सोचा था कभी आपके पीछे कदम पे चलेगी? देखिए, actually क्या है? कि हमने हमेशा से ये देखा कि स्टार हो या कोई सिंगर हो या सबके बच्चे उसके पेरेंट्स के नक्शकदम पर चलते हैं। हाँ। तो मैंने कभी ये नहीं चाहा कि ये मेरे नाम लेके हाँ। कुछ करे। अच्छा। तो मेरा ये थिंकिंग था कि ये खुद क्या कर सकते हैं, दैट आई वांट टू सी एंड वो मैं देखना चाह रहा था। और ये लोगों को पहले मैंने रिकॉग्निशन जो है पहले मैंने बताया कि यू कैन सिंग, यू आर ए गुड सिंगर, यू कैन सिंग। तो देन शी स्टार्टेड कि उसको कॉन्फिडेंस दिया कि यू कैन सिंग बिकॉज योर वॉइस इज सो नाइस, यू हैव पावरफुल वॉइस। आफ्टर दैट कि वो कोशिश किया, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि कुमार सानू का नाम लेके बॉलीवुड में तो कुछ कर सकते हो, थोड़ा बहुत कर सकते हो हमारे, लेकिन इन हॉलीवुड वहाँ मुझे कोई नहीं जानता। वहाँ हिंदी गाना बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं। सो अगर वहाँ पे कुछ किया, इसका मतलब तुम्हारे में वो दम है। आज वो करीब मैं बोलता हूँ आपको करीब 12-13 वीडियोज इसका आ गया, आप तो देखे होंगे सॉन्ग्स। एंड बहुत बड़े बड़े लोगों का कमेंट आ गया इसके ऊपर।
पावरफुल सिंगर आ गया। अभी रिकॉर्ड लेवल्स के साथ वी आर ट्राइंग तो मार्च इसका लेटेस्ट परपेचुअल रिलीज हुआ एक मंथ एक महीना पहले आज उसका मिलियंस एंड मिलियंस व्यूअर्स। सो हु आर योर म्यूजिक आइडल्स बिसाइड्स योर डैड ऑफ कोर्स? And anybody in Bollywood that you've admired over the years? I know it's difficult because you've grown up in a completely different environment, but even then, there must be somebody. I think the two legendary singers, Lakunji and Ashiji. Really? Yeah, wow. I really like them. I think they are like really powerful singers okay. out here. And of course, Yeah, of course. You know, maximum gaane gaaye aapne papa ke saath. I would like you to listen. We want to hear Perpetual. ये एक इत्तेफाक की बात है कि इसके आवाज में वो इमोशन जो मैं क्रिएट करता था और शी ऑलवेज मैंने उनको देखा कि कान में हेडफोन लगा के मेरा गाना सुनते रहते थे मेरे को कभी भी पूछते रहते थे कि डैडी तुम ये हस्की कैसे किया तुमने हस्की कैसे किया ये पूछते रहते हैं। तो देखो कोई भी चीज अगर ध्यान से सुन के वही चीज वो इंग्लिश गाने में मिक्स जैसे कि मैंने फॉलो किया था किशोर दा को या मोहम्मद रफी साहब को मुकेश जी को हमने उनका अच्छाई को एडॉप्ट करके हमारे गाने में हम उसको मिला है तो समथिंग साउंड डिफरेंट एंड नाइस। बट वो भी मेरा कुछ फीलिंग्स है मेरा कुछ थिंकिंग है जो मैं गाने में यूज किया ये सब चीज को ये अच्छी तरह से कैप्चर किया एंड कैप्चर करके उसको उस गाने में मिक्स करते हैं बोल के इतना छोटे उम्र में आज मेरा कोई गाने में इतना व्यूअर्स नहीं होता था मैं देखा मैं आज 20,000 के ऊपर गाना गा चुका हूँ 20,000 सॉन्ग्स। अच्छा आपके साथ एक रिकॉर्ड भी था ना कि आपने एक दिन में कितने गाने गाए? 28 गाने का रिकॉर्ड है गिनीज बुक। कितना कितना? 28 गाने। 28 गाने एक दिन में? ओह माय गॉड क्या बात है। मैं यही बोल रहा हूँ कि इनका मेरे को भविष्य जो है फ्यूचर जो है मैं मेरे को दिख रहा बिकॉज इनका जो अभी अगला गाने सब आ रहे हैं कितने भी अभी हम अमेरिका में था परसों आए हम यहाँ पे तो अच्छा हुआ कि ये थे साथ में तो आप लोगों ने ट्रैक कर लिया अच्छा हुआ इट्स गुड। आई वांट यू टू कम अप वन सॉन्ग फ्रॉम परपेचुअल वन सॉन्ग व्हिच इज योर फेवरेट डेफिनेटली व्हिच इज योर फेवरेट They're all my favorite, but I think I would like to... What is the album about? Tell me about the album. Well, the meaning behind the word perpetual is never ending. Okay. And so I wanted to, have the songs... Because you know how emotions and feelings are never ending? You know, like falling in love is never ending. A heartbreak is never ending. Yeah. So I try to come up with these kind of, songs that... And we hope that your career also will be never ending. So, yes, absolutely. Your most special song from the album? The song is called Pretty Eyes. Okay. And I really like it because, it's one of the most lovable songs from all my fans and friends. They always love this song, so yeah. Do it. Hey, what's your name? Can we meet up someday? Don't know how to say my addiction, babe. Say something, boy. Wanna hear you call my name. Is this gonna happen? Can you feel the heat rising? Woo! You're always on my mind. Well, you gotta drive me crazy. Uh-oh, I think I'm falling. Don't look at me like that with your pretty eyes. I may fall in love with you. Fall in love with you. Don't look at me like that with your pretty eyes. I might fall in love with you. Fall in love with you. Super duper. You know, there have been very, very few Indian kalakar, as you know, jo Hollywood tak pahunche hain ya America tak pahunche hain. Priyanka Chopra, of course, one person who was an actress and singer, has made a mark. How difficult did you find, getting into that market? You know, coming from India, an Indian background, do you find it's a big challenge, it's very tough? I mean, tell me about that. Of course, it's very tough.
you know, not because he's my father, obviously, because you know, no one knows him there. But I had to start my career by myself. Okay. And you know, everyone was like, "Are you not going to do anything? Because you know, you're like, you know, because mostly like Asian people are not very welcome there. You know, it's always like either white people or black. And for me to like go over there and start a career and for everyone to like notice me and like me, it was pretty hard. And but you know, luckily I had a great teacher with me to, you know, to always support me and to always tell me that, you know, just, you know, do what you love. And that's what I did. You know, I carried on writing. I would write my original songs for my sister. And so yeah, I guess that's how it's done. Kumarji, it's so incredible that, you know, yahan par it's so easy for a father to, you know, promote his daughter in his own homeland. Jahan par it's an easy thing, because you have also had a very big maqam here. But you gave your daughter something to do with your own hands, and gave her the courage to do it. Thank you very much. Because I always said that Bollywood's highest peak, बहुत कुछ जो होता है एंड तक हमने देख चुका है. तो ये अगर बॉलीवुड में आए तो मेरे को लगता नहीं कि आज हम 20,000 गाना जो गा चुके हैं इससे ज्यादा ये कुछ कर पाएगा, इससे ज्यादा गाना गा पाएगा. कि आज के सिंगरों में वो बात नहीं बन सकती है कि कोई बोल सकता है कि भाई मैं 10,000 गाना गा चुका हूँ, 15,000 गाना गा चुका हूँ, 20,000 गाना गा चुका हूँ. मैं बोला हमने देख चुका है एंड, बॉलीवुड का एंड तक हमने देख लिया. तुमको अगर मेरे को कुछ दिखाना है तो हॉलीवुड में दिखा. अच्छा भाई, देखो यहाँ पर हमने सरसों के खेतों का इंतजाम किया आपके लिए, और यहाँ पर जितने भी लोग हैं जिनकी एक ही फरमाइश है, तुझे देखा तो ये चलिए. तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम. तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम. अब यहाँ से कहाँ जाएं हम, तेरी बाहों में मर जाएं हम. सुपर सुपर कुमार जी, आखिर में before we present you a, you know, a token of appreciation for coming here and making serious khushiyon ki marathon so memorable, I am so jealous ki aapne mere panchanda ke sath kaam kiya. You know, main soch raha tha ki unki zindagi mein do bade mod aaye, aur pata hai wo do mod kaun se the? Ek thi jab Aradhana aur Kati Patang aayi, jisne unko aur Kishore Da ko superstar banaya. Ek unke career mein unke aate hue, aur ek unke jaate hue. और आते हुए उनके साथ थे किशोर दा और जाते हुए थे कुमार सानू. व्हाट एन इनक्रेडिबल इत्तेफाक. ये तो बहुत ही, मतलब मैं सोचता हूँ कि अगर पंचमदा जिंदा होते ना तो म्यूजिक का ये हालत होता नहीं था. आज हम देख रहे हैं, सबको, सब लोग जानते हैं कि व्हाट इज गोइंग ऑन इन द बॉलीवुड इंडस्ट्री. सो एंड दैट इज व्हाई आल्सो यू स्टेड अवे फॉर सच अ लॉन्ग टाइम. हाँ, मैं तो रिफ्यूज करता हूँ. मेरा आज भी गाना था रिकॉर्डिंग. हाँ. आज भी रिकॉर्डिंग था, मैं उसको परसों किया, परसों के डेट में. हाँ. कर दिया. दो दो गाना, तीन तीन गाना आज भी गाता हूँ मैं, बट नॉट मेरे काइंड ऑफ गाना होगा तो ही मैं गाऊंगा, एंड कोई बैड लिरिक्स मैं गाऊंगा. ओके. ये मेरा एक उसूल है. ये बहुत मुश्किल से मैंने कुमार सानू बना. अच्छे अच्छे उर्दू हिंदी सब गा के, तो उसको चंद पैसे के लिए या चंद, अभी मेरे को पाने का कुछ है नहीं, पा लिया. सो वो सब फालतू गाना या कमजोर लिरिक्स वाला जो गाना है, ये सब गाना गा के हमको थोड़ा प्रमोशन पाने की कोई इच्छा नहीं. तो जाते जाते, नाउ दिस इज योर चॉइस, वेरी टफ, कुछ ना कहो या एक लड़की को देखा. एक के लिए आपको फिल्म फेयर अवार्ड मिला और एक मेरा बहुत फेवरेट है, कुछ ना कहो या एक लड़की को देखा. एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा जैसे खिलता गुलाब, जैसे शायर का ख्वाब, जैसे उजली किरण, जैसे बन में हिरन, जैसे चांदनी रात, जैसे नरमी की बात, जैसे मंदिर में हो एक जलता दिया. ओ, एक
एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा। मैं बस यही कहूंगा कि इस लड़की को देखा तो ऐसा लगा कि जैसा बाप वैसी बेटी। थैंक यू सो मच एंड हाउ मच टैलेंट यू हैव, ऑल द बेस्ट। And it's incredible the fact that this entire struggle that you've taken on yourself, not just here but in Hollywood, the very best of luck. And हमारी तरफ से एक छोटा सा memento, please. Yes, please. पहली बात तो यह है कि मुझे नहीं मालूम था कि आप लोग ऐसा इंतजाम किया। अच्छा। मैं तो सिंपल सा कपड़ा पहन के चला आया। अरे आप लोग देखते होंगे तो अगर ऐसे पहले मालूम होता कि कैमरे के सामने आना पड़ेगा तो मैं थोड़ा सा अच्छा लेकिन आप जानते हैं कि आपकी सादगी में ही आपकी खूबसूरती रही है हमेशा। अच्छा आपके लिए हमने केक का भी इंतजाम किया, प्लीज केक को। एंड आई वुड जस्ट लाइक यू टू शेयर विद अस, हमने ये जो खुशियों की मैराथन शुरू की 92.7 FM, जिसे हम लोगों को खुशियां बांट रहे हैं और उसी के लिए आज हमने आपको बुलाया। आपको कैसा लगा? बहुत ही अच्छा लगा और मुझे यहाँ पे आके वन सेकंड मैं आते रहता हूँ यहाँ पे, बट टुडे एक स्पेशल डे इसलिए लग रहा है कि आज साथ में मेरा शैनन है, उसके साथ फर्स्ट टाइम इस इंडस्ट्री में किसी को इंटरव्यू दिया तो वो आप ही है। अरे थैंक यू सो मच, माय प्रिविलेज, माय ऑनर। बर्थडे नहीं आ रहा है, 16 जून हो चुका है। जल गया बुरा लगा। जाफर भाई तुम्हारा थैंक यू सो मच, थैंक यू। और कोई काम करो तो अच्छा करो। हमेशा से अच्छा लगता है, आज भी अच्छा लग रहा है कि 92.7 बिग एफएम में मैं पसंद करता हूँ कि ऐसा लोगों के साथ रूबरू होने के लिए, तो ये एक बहुत अच्छा माध्यम है जो मीडिया के जरिए हम लोगों से मिलते रहते हैं, बहुत अच्छा लगता है। नहीं ठीक है, बेटी के बारे में बोलना तो कुछ है नहीं क्योंकि वो गा रही है, बस गाना गा रही है। शी इज़ डूइंग गुड एंड जो कुछ भी है जब कुछ बनेगा तब हम हमको बताएंगे कि भाई शैनन कुछ बना। जी नहीं, आई डोंट थिंक सो, बिकॉज बॉलीवुड में मेरा एकदम इच्छा ही नहीं है इनको आने का, इसलिए हम हॉलीवुड में ट्राई कर रहे हैं एंड हॉलीवुड में स्ट्रगल कर रहे हैं वो। बॉलीवुड में मेरे को इन लोगों को लाना नहीं है क्योंकि बॉलीवुड के इनसाइड स्टोरी मुझे मालूम है, किस तरह से क्या होता है, यहाँ सिस्टम क्या है, कैसे क्या है, सब मालूम है मुझे। सो एंड आई डोंट थिंक के यहाँ पे आके कैसे बताऊँ आपको, सारा चीज़ खोल के नहीं बता सकता, लेकिन कुछ चीज़ आपको भी समझ में आ रहा है। यहाँ पे एटलीस्ट 200 सिंगर्स, न्यू सिंगर्स, न्यू कमर सिंगर्स, फीमेल सिंगर्स, दे आर स्ट्रगलिंग। अभी इनको एक और ला के जोड़ने का कोई मतलब नहीं है, व्हाट दे कैन डू, कि इनका जो टैलेंट है ये आई थिंक के हॉलीवुड के लायक है, जो मैंने परख लिया, मैंने देख लिया कि ये हॉलीवुड में गाने लायक सिंगर है। दैट्स वाई मैं चाहता हूँ कि ये स्ट्रगल अगर करे तो बॉम्बे में बॉलीवुड में ना करके हॉलीवुड में करे तो बेटर रहेगा, क्योंकि बॉलीवुड का जो देखना था मैं देख लिया, सो इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं देख पाएगा। मेरा जो एक ख्वाहिश है कि
मैं अपना बच्चे को लाइक विटनी हो या सिलिन हो या मराकरी हो, इस तरह के आरियाना हो, इस तरह के कुछ बनते हुए देखूंगा, ये मेरे दिल दिमाग में एक चल रहा है, जो मेरा एक ड्रीम है उसको सक्सेस एलोक कर रहा है धीरे धीरे। कुमार जी, ऐसा तो नहीं लग रहा कि कहीं ना कहीं आप इंडियन म्यूजिक के एक सुपर स्टार है, एक अच्छे सिंगर है, कहीं ना कहीं आप इंडियन म्यूजिक को जो है नकार रहे हैं? फिलहाल मैं ब्लेम कर रहा हूँ, फिलहाल मैं ब्लेम क्यों कर रहा हूँ ये आपको भी मालूम है, मैं खोल के फिर बताऊँगा। मैं वही बोल रहा हूँ ना, खोल के नहीं बताना चाहता कि जिस तरह के जिस दिशा में हमारे फिल्म इंडस्ट्री जा रहे, जिस दिशा में, एक चीज़ हुआ करता था, हमने 20,000 गाना गा चुका हूँ। मैं आपको एक आपका क्वेश्चन का जवाब दे रहा हूँ, जब हमारे सामने चार बॉटल भटका या बहुत सारे और ख़राब लिरिक्स है, आप लोगों को मालूम है, इस तरह के जब गाना आता है तो मेरे को ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं हम स्टार लोग जो है ना, हमारा बात छोड़ दीजिए, हम तो स्टार नहीं है, स्टार लोग जो है ना, इनको एक सोशल एक लाइबिलिटीज होता है, एक हर स्टार्स को जिसको लोग फॉलो करते हैं, ऐसे लोगों को ना एक सोशल लाइबिलिटीज होता है, एंड ये सोशल लाइबिलिटीज़ अगर वो पूरा ना करे तो उसका एक बैड इफेक्ट जो है ना उस सोसाइटी में पड़ता है। तो मैं उसका हिस्सेदार नहीं बनना चाहता हूँ कि क्यों हम बैड इफेक्ट्स का, जो हम गुड इफेक्ट्स हमारे ज़िंदगी भर हम छोड़ते हुए आए, हम बैड इफेक्ट्स में क्यों जाए, ये सोच मेरा है कि मैं नहीं एक्सेप्ट करता हूँ कोई भी इस तरह के गाने या कोई भी इंग्लिश गाने का एक लूप चुरा के उसके ऊपर गाना बना के या कोई उस तरह के बीट देखे। दिस इज़ नॉट म्यूज़िक। म्यूज़िक हमारे देश में जो म्यूज़िक हुआ करता था, आपने, हम तो 90s का देखा, उससे पहले आप लोगों ने देखा, उससे पहले हम लोगों भी देखा कि 60s, 70s, 80s, 90s, तो ये जो चल रहा था एक चीज़, वो चीज़ से आज हम लोगों का ये जो दिशा है ये भटक गया, इसलिए मैं ब्लेम करता हूँ। बट सारा जी, परिवर्तन ही जिंदगी का दूसरा नाम है, परिवर्तन तो हो, जैसा कि आपने कहा कि चार बोटल का हमने देखा, उसे मिलियंस ऑफ व्यूअर्स आए, लोग उसे पसंद कर रहे हैं, मिलियंस ऑफ व्यूअर्स ऑफ बिकॉज़ ऑफ नहीं, ये गलत बात है, नहीं, एक मिनट, इनका क्वेश्चन का जवाब मैं दे दूं। सुबह से रात तक अगर 500 टाइम आप कोई चैनल में इस गाने को बजाओ, तो आप आखिर में डे एंड में आप गुनगुनाते रहेंगे इस गाने को, ये फीड किया जा रहा है ज़बरदस्ती, इसको हिट नहीं कहते। हिट होता है कि जब 200 चैनल नहीं था, दो चैनल हुआ करता था, डीडी एंड रेडियो में आता था विविध भारती, ऑल इंडिया रेडियो, तब गाना हिट होता था, तब तो नहीं था, तब लोग पसंद नहीं करते थे। और अगर लोग पसंद करते हैं, जिसके वजह से आज मैं कुमार सानू जिस तरह से जी रहा था, आज भी उस तरह से जी रहा हूँ, मेरे जैसे आदमी एलए में, लॉस एंजलिस में अपना पूरा फैमिली को रख के स्ट्रगल करा रहा हूँ हॉलीवुड में, ये बहुत हिम्मत की बात होती है। तो मैं करा पा रहा हूँ बिकॉज ऑफ, मैंने वो जो गाना गा के रखा था ना, उसके वजह से आज भी मैं टाइगर की तरह जी रहा हूँ, जी पा रहा हूँ। तो आप क्या सोच रहे हैं कि मैं ये बैड थिंग को ब्लेम, ना ये ब्लेम नहीं है, ये आप जब बोलते हो ना कि जो लोगों ने इसको पसंद किया, लोगों को पसंद कराए जा रहे हैं, या अगर सारा दिन अगर 500 बार आप टेलीविज़न में रोज़ दिखा रहे हो, टीवी खोलते ही ये सब गाना चल रहा है, तो दिस कोई भी आदमी इस पर एडिक्टेड हो जाएगा, कोई भी आदमी। आप वो क्यों बोल रहा है, आप कोई भी एडवर्टाइजमेंट देखिए, सर्फ हो या कोई साबुन हो, कोई सोप हो, लोग उसका भी तो लोग फैन होता है, वो तो करोड़ों का बिजनेस कर रहा है, इसका मतलब क्या सब चीज़ अच्छा होता है? दैट इज द थिंग। ओके सर, लास्टली लास्ट क्वेश्चन, जैसे कि आपने बुरे लिरिक्स की बात की, क्योंकि सर आपने जैसे पहले वो ना जब आप उसका एक गाना था सरकाई लो खटिया, वो भी आपने गाना गाया, फिर सैया उसमें मड़ैया, वो भी आपने गाया, 20,000 गाने में आप दो गाना खराब निकाला मेरा, सरकाई लो खटिया, लिरिक्स की बात करो, जैसे आपने आज कल के लिरिक्स, नहीं उस समय जो मैंने गाया था, वो जो गाया था मैंने, वो पिक्चर के डिमांड के लिए वो लोगों ने कराया मेरे को, ठीक है, बट इसमें भी इतना खराब नहीं था जो आज हो रहा है, इतना खराब नहीं था जो आज हो रहा है।
चार बॉटल वर्क का तो कुछ नहीं, अभी जो लिरिक्स आ रहा है आप उसको देखिए सुनिए, मैं तो बोल नहीं पा रहा हूँ आपको, वो तो बहुत दूसरा ट्रैक में जा रहा है, वो बात तो आपको बोल नहीं पा रहा हूँ। तो गाना आपने आपने सुना होगा कि नहीं सुना होगा पता नहीं, और अभी जो रिलीज होने वाले हैं वो भयंकर लिरिक्स के साथ रिलीज हो रहा है, वो तो मैं बोल ही नहीं पाएंगे, हम बोल ही नहीं चाहता हम बोलना। आप अपने घर में आप एक बात मेरे को बताओ, आप जो क्वेश्चन कर रहे हो, आप कोई भी एक सिनेमा, कोई भी एक फिल्म, वेरी रेयर, कोई भी एक फिल्म आप अपने बच्चे के साथ बैठ के देख सकते हो एक साथ? दिस इज द थिंग। आप कोई भी फिल्म क्या, कोई ऐड आप देख नहीं पाए हुए, आप बच्चे के साथ बैठ के अचानक क्या आ जाएगा पता नहीं। तो ये सिचुएशन अभी हो गया, इसके मैं खिलाफ हूँ, इस चीज़ के खिलाफ हूँ। ऐसा नहीं कि गोविंदा का वो सीन जो आप बोल रहा है वो सीन आप बैठ के आपके घर के सब सदस्य के साथ बैठ के भी आप एंजॉय करते हो उस सीन को, क्योंकि वो कॉमेडी के साथ उसको बनाया गया। लेकिन आज जो सिचुएशन है उस सिचुएशन में यू कैन सी द मूवी विथ योर किड्स और विथ योर पेरेंट्स, यू कैन सी दिस इज द डिफरेंस। या डेफिनेटली यार, आप सभी को दिवाली के बहुत बहुत शुभकामनाएं। दिवाली में पटाखा जरूर जलाइए, लेकिन क्योंकि मैं भी पटाखा जलाता हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं जलाना, थोड़ा बहुत जला के एंजॉय कर लेना, क्योंकि आप जानते हो कि बहुत सारा चीज़ है जो उस चीज़ से हो सकता है जो हम नहीं करते हैं। आप सबको दिवाली मुबारक हो। Thank you. Thanks. Thank you.